सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मेरे चैनल ते आप सब जी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अज मेरे चैनल ते मैं कोल्ड और कफ और गले की इन्फेक्शन दे लिए एक रेमेडी लैके आई हाँ। फ्रेंड्स, अक्सर देखा जाता है कि ठंड मौसम बदलन के नाल खांसी जुकाम और गले दे विच इन्फेक्शन हो जाती है, गला सुक जाता है, खंघ खंघ के गला सुक जाता है, सुज जाता है, इन्फेक्शन हो जाती है, आवाज़ नहीं गले दे विचों निकलती। फ्रेंड्स, साह नली जी सही तरह काम नहीं करती, ठंड लग जाती है। फ्रेंड्स, इन्हां सारिया प्रॉब्लमां दी लई मैं एक रेमेडी लैके आई हाँ। फ्रेंड्स, वो है हल्दी और लैमन वाली चाह। फ्रेंड्स, सब तो पहला असी पतीली जी चुल्हे के उपर रख देवांगे। फ्लेम साडी ऑन हो गई है। फ्रेंड्स, एक गिलास जिहड़ा पानी है वो जां एक कप पानी तुसी पतीली दे विच लै लवो। हल्का जिहा गर्म होने के बाद तुसी एक चमचा हल्दी जिहड़ी है वो पानी दे विच ऐड कर देनी है। फ्रेंड्स, इनू चंगी तरह तुसी उबलन देना है। पानी चंगी तरह खौलदा होना चाहिए। इनू फ्रेंड्स तुसी हो सके तो थोड़ी मीडियम अग ते इनू चंगी तरह नू उबलन दो तां कि जिहड़ा हल्दी का असर है फ्रेंड्स वो पानी दे विच चंगी तरह हो जाए। फ्रेंड्स, दूसरी गल है कि हल्दी जिहड़ी तुहाडी असली होनी चाहिए है, मिलावट वाली हल्दी नहीं होनी चाहिए। तुसी उत्थों लवो जित्थों तुहानूं पूरा यकीन है। और फ्रेंड्स, इनू चंगी तरह तुसी उबलन दवो। फ्रेंड्स, इनू उबलन के बाद इनू असी एक कप जां एक गिलास विच पा लवांगे। फ्रेंड्स, पानी साडा चंगी तरह उबल चुका है। इनू हिला लवो। फ्रेंड्स, इनू आपां एक गिलास दे विच पा लवांगे। फ्रेंड्स, बैटर है कि इनू असी पौनी दे नाल पुन के असी इनू पाईए तां कि कोई लम्स वगैरह विच ना रह जाए। फ्रेंड्स, इस रेमेडी नू तुसी एक दिन दे विच 3 टाइम लैना है। ये पीन के बाद फ्रेंड्स तुसी अद्धे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं, कोई पानी नहीं पीना। और फ्रेंड्स, इनू तुसी घुट घुट करके पीना है जिवें असी चाह पींदे हाँ। फ्रेंड्स, इहदे विच असी 20 बूंदां नींबू दियां ऐड कर देवांगे, जां तुसी इदां कह लवो कि 2 चमचे असी नींबू का रस जिहड़ा है वो हल्दी वाले चाह विच असी ऐड कर लवांगे। इनू फ्रेंड्स चंगी तरह तुसी हिला लवो। साडी हल्दी और नींबू वाली चाह जी रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स, इनू तुसी 4-5 दिन तक तुसी इनू पीओ जो तक तुसी ठीक नहीं हो जाते। और फ्रेंड्स, इनू 3 टाइम तुसी एक दिन विच लैना है। ये बहुत ही कारगर रेमेडी है। अगर फ्रेंड्स तुहानूं मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक सबसक्राइब करना ना भुलना। मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। असी अगली वीडियो फिर मिलते हैं, तद तक लिए सत श्री अकाल।